ई बन गया 2 बेडरूम का फ्लैट। चलो आराम से सो जाओ। हाँ। अरे इतना दूर सफर करके आए हैं बेचारे, थके हुए होंगे है ना। A few moments later. कहाँ है? अरे अपनी जो बहुरिया है गूंगी की तो नहीं है? कहाँ बतिया रहे हैं? पगला गए हैं का? अरे सुबह से एक बार भी उसकी आवाज हम नहीं सुने। हम सुने हैं आवाज, गूंगी नहीं है वो कहा है ना, बस शर्मा रही है सब। अच्छा अच्छा। हमें तो बड़ी चिंता हो रही है इसकी। काहे? अरे इतनी भूल गई है बेचारी। हो जाओ। एकदम गाय। अब राम जाने तुम्हारी गाय की आवाज हमें कब सुनने को मिलेगी। चलो रुको जरा, सब्र करो।